नमस्ते, मैं डॉक्टर सत्यव्रत शाह। मैं आज आप लोगों को ड्रग्स क्या क्या यूज होता है कॉफ मैनेजमेंट के लिए बोलूँगा। आप लोग जानते हैं कि इसमें एंटीटूसिव ड्रग जैसे कॉफ सेंटर सप्रेसेंट यूज करते हैं, जैसे कोडेइन 15 मिलीग्राम 30 मिलीग्राम का होता है, फोल्कोडिन, नोस्टापिन, डेस्ट्रोमिथाल्पान, एंटी हिस्टामिनिक्स जैसा कि लिवोसेट्रिजिन 5 मिलीग्राम इवनिंग में एक बार खाने से पहले, सेट्रिजिन 10 मिलीग्राम इवनिंग में एक बार खाने से पहले, या बेंजोनाटेट। और एक ग्रुप है फारिंजियल डेमोसेंट्स जिसमें लॉजेंजेस, लिंटोसेस, लिक्वोरिस ये सब है। एक्सपेक्टोरेंट ग्रुप में है सोडियम एंड पोटासियम साइट्रेट, पोटासियम आयोडाइड, गुआइफेनेसिन, अमोनियम क्लोराइड। ल्यूकोलाइटिक्स में है ब्रोमहेक्सिन, एस्टिलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन, एम्ब्रोक्सोल। जनरली दो टाइप का होता है, एक प्रोडक्टिव कप होता है, एक ड्राई कप होता है। प्रोडक्टिव कप के लिए हम लोग यूज करते हैं डिलिक्टस BM सिरप 2 चम्मच दिन में 3 बार खाने के बाद। एस्कोरिल एक्सपेक्टोरेंट सिरप यूज कर सकते हैं 2 चम्मच दिन में 3 बार खाने के बाद। ये सब सिरप यूज कर सकते हैं प्रोडक्टिव कप के लिए। अगर सूक्ष्म खांसी होता है जैसे कि ड्राई कप होता है तो एस्कोरिल D सिरप 2 चम्मच दिन में 3 बार खाने के बाद, और रेश्वास सिरप 2 चम्मच दिन में 3 बार खाने के बाद। ये सब सिरप यूज कर सकते हैं। अगर लॉन्ग टर्म कफ परसिस्ट रहता है, ज़्यादा दिन तक रहता है कफ, देन हम लोगों को वो डायग्नोसिस करना पड़ता है, कॉज को आइडेंटिफाई करना पड़ता है। इसके लिए हम लोग को टेस्ट करना पड़ता है। और कॉफ मैनेजमेंट के लिए हम जो सब ड्रग यूज करते हैं उसको गाइडलाइन के हिसाब से यूज करना पड़ेगा और केयरफुली यूज करना चाहिए, क्योंकि इस सब का साइड इफेक्ट भी हो सकता है, जैसे कि ज़्यादा नींद होना, ये होना, रेस्पिरेटरी सप्रेशन हो सकता है। थैंक यू वेरी मच।